आजपासून 143 वर्षांपूर्वी भारतीयांना रेस्टॉरंटमध्ये जाऊन जेवायची परवानगी नव्हती। तेव्हा दोराबजी नावाच्या एका पारसी गृहस्थाने हे स्वातंत्र्य आपल्याला मिळवून दिलं। त्यांच्या दोराबजी अँड सन्स या रेस्टॉरंटला आज आपण आलोय। इथली चौथी पिढी दारियस दोराबजी आज आपल्याला हे सगळं उलगडून सांगणार आहेत। एवढ्या वर्षांचा वारसा, तेव्हापासून चालत आलेला सेम मेनू, त्यांनी टिकवलेली त्यांची ऑथेंटिक पारसी चव, कोळशावर बिर्याणी बनवण्याची त्यांची विशेष पद्धत आणि बाळासाहेब ठाकरे, कपूर परिवार आणि सोबत इतर अनेक सेलिब्रिटींच्या या जागेसोबत असणाऱ्या आठवणी, सगळं काही आज आपण जाणून घेणार आहोत। नमस्कार, मी आहे सोमेश आणि तुम्ही बघत आहात द पोस्टमन। सकाळचे 6 वाजले आहेत आणि दोराबजीच्या किचनमध्ये स्वयंपाक सुरू झाला। इथले मालक स्वतः एक उत्तम कुक आहेत। 143 वर्षांपासून चालत आलेल्या त्यांच्या अनेक पद्धतींमागे एक विज्ञान आहे, तेही आज आपण समजून घेऊया। I will tell you something. I eat everywhere, but if you tell me the difference, I cannot figure the difference after I'm eating. wait, आप ये पूरा बताओ। इधर आके बताओ। See, we get the mutton over here as full mutton. We don't get it in cut pieces, क्योंकि उसके अंदर मिक्सिंग नहीं होता है और एक ही क्वालिटी का रहता है और उसके अंदर मटन ही रहता है। We are sure about it. No, we don't take anything over 7 kilos. Between 5 and 7 kilos. Repeat. आप ज्यादा कंटेंट ऐसे ही बता दे रहे हो। Repeat. See, the meat that we take is between 5 to 7 kilos का बटा, because it is tender and it is better to eat and the taste is better. Okay. And we take only legs. Only legs. Yeah, we are using only legs this now. Because the sina and all has a lot of bones, so this is much better. Okay. The flesh is better. Okay. And the same vendor from 3 generations. Yeah. Now his grandfather was working for my grandfather. His dad worked for my dad, and now he's working for me now. Okay. But he has his own business. He's not really working. He has his business. Before he opens his shop, he'll come here, cut, and then go and open his shop. Okay. Yeah. See, cutting the meat is also a science. It has to be cut in a certain way that it has to cook properly. Okay. Because if it's not cut well, it will not cook well. It will be unevenly cooked. Okay. Cut well means? See, there are certain portions which he'll tell you how to do it. Okay. Like certain parts have to be bigger, certain parts have to be smaller, so that they evenly cook also. Okay. So, and this is basically, it is, I don't think he's done any science on it, but it is generations which has taught him what to do. Okay. So he knows exactly what to do. But specialist is a specialist. बेसिकली पारसी फूड में ऑयल ज़्यादा होता नहीं है। इट इज़ नॉट वेरी ऑयली, इट इज़ नॉट वेरी स्पाइसी ऑल्सो। लाइक हम ज़्यादा गर्म मसाला, ज़्यादा मिर्ची डालते नहीं हैं। यानी अगर मटन की डिश रहेगी तो मटन का फ्लेवर उसको आएगा, पर मसाले का फ्लेवर उसको नहीं आएगा। फ्लेवर जो है वो मीट का ही आना चाहिए। लाइक बिरयानी खाएंगे तो चावल और मटन का फ्लेवर आएगा, मसाले से ऊपर ओवर पार नहीं करते हम, तो वो हमारी स्पेशलिटी है। लाइक होम कुक फूड कैसा होता है वैसा बनाते हैं। कोयले से क्या होता है कि उसका जो स्मोक रहता है वो पहले फ्लेवर देता है। साइंटिफिकली एक्चुअली कोलसा का जो स्मोक रहता है इट बिकम्स एन एडिक, यानी वो खाने को जास्ती देर तक आप रख सकते हैं, यानी उसका जो शेल्फ लाइफ रहता है बढ़ जाता है। लाइक बेसिकली स्मोक उसके लिए वो भी होता है, और स्लो कुकिंग होता है, यानी जो अंदर से जो पकता है मटन कुकर के अंदर या इसके अंदर आप बनाएंगे तो बाहर से पक जाएगा, लेकिन अंदर से इतना पकता नहीं है वो, नहीं तो छूट जाएगा, पर ये इंटैक्ट भी रहेगा और एकदम मुलायम हो जाएगा। हाँ जी, अभी इसको दम पे लगाया है, अभी 8 बजा है, तो अभी ये 10 बजे तक 2 घंटा उसको दम पे ही रहेगा, तो स्लो प्रोसेस ऑफ कुकिंग पे वो एकदम नरम हो जाएगा। आता सीक्रेट तो कहीं नहीं है एक्चुअली। इफ़ यू गो ऑन यूट्यूब ऑल्सो, हमारे रेसिपीज़ उधर सब है। कॉन्सेप्ट क्या है कि जो कोलसे के ऊपर जो खाना बनता है वो गैस के ऊपर नहीं बनता है, और हम अभी भी कोलसे के ऊपर बनाते हो, तो उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हमारे बहुत सिंपल है, but it is a love and care that we put in the food is what makes a difference. Yeah.
पारसी लोकांच्या प्रसिद्ध पाहुणचाराची प्रचिती आम्हाला ब्रेकफास्ट करतानाच आली. पारसी स्पेशल आकुरी नावाचा हा पदार्थ, पाव, इराणी चहा, भरून आणि तिथून पुढे दुपारभर आमच्या पाहुणचाराला नवीन नवीन पदार्थ येतच होते. My grandfather always started the first bill with a Om. It was like an initial and the best thing to start with. So even our bill books, all of them we start like that. This is what it is. That's how it is. And all our bills also have it, even now. Like, all our bills will have it. मी दराज मरजबन दोराबजी. मी चौथी पिढी आहे इकडे. तो हे रेस्टोरेंट ॲक्च्युली माझे ग्रेट ग्रँडफादरने चालू केलं होतं, दोराबजी सोराबजी. और वो नवसारी से आए थे, वो फार्मर फैमिली के थे और इधर वो आए थे अपना करियर बनाने के लिए. तो इधर वो आए तो पहले उन्होंने ये रेस्टोरेंट चालू किए. वो एक्चुअली खाली ईरानी स्टाइल रेस्टोरेंट, यानी चाय बन मस्का ऐसा चालू किया. अभी वो टाइम पे पुणे के अंदर कोई रेस्टोरेंट का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था. तो एक इटालियन रेस्टोरेंट था जहाँ कयानी बेकरी है अभी. तो फ्रॉम टेलीफोन एक्सचेंज टिल बैंक ऑफ इंडिया पूरा एक ही रेस्टोरेंट एंड बार था. वहाँ घोड़े के स्टेबल रहने के, ऑफिसेज आने के, घोड़े लगा के, फिर डांस बार, यू नो इट्स लाइक टोटल उनका जो सिस्टम था, और दारू चलने का वहाँ. और उधर उसके अंदर एक और चीज़ था कि इटालियन फूड था, बाकी कुछ फूड वहाँ सर्व नहीं होता था. अभी हमने जो कॉन्सेप्ट चालू किया चाय बन मस्का का, तो उन लोगों ने बोला कि हमको खाना भी चालू करना है. तो ग्रैंडफादर ने बोला कि चलो लेट्स स्टार्ट अ न्यू वेंचर. एंड इट वाज वन ऑफ द फर्स्ट कॉन्सेप्ट्स इन पूना जहाँ रेस्टोरेंट के अंदर आदमी आके खा के जाए. एंड हियर इन दैट रेस्टोरेंट ओनली ब्रिटिशर्स वर अलाउड. तो इधर बोथ वर अलाउड, ब्रिटिशर्स भी आते थे और इंडियंस भी आते थे. तो इट वाज बेसिकली अ टाइम चेंजर, यू नो दैट होल थिंग changed into that. And we never had a problems at all, because being a Parsi, we were good with the British also and with the Indians also, you know, it was always been that way. So कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं, और उसके बाद जैसा है वैसे ही चलते आ रहा है. केम फर्स्ट डे टू वर्क ओवर. तो मैं पहले दिन आया तो मैनेजर था मेरा, होमी अंकल करके. तो मैं आया अंदर तो उठ गए. उन्होंने बोला कि डैडी ने बोला आप काम पे आने वाले. तो ही गेव मी द चेयर टू सिट. आई वाज सिटिंग ओवर हियर. आफ्टर 10-15 मिनट्स डैडी आए एंड ही टोल्ड मी कि इधर क्या बैठ रहा है. ही तो, यू नो, एंड माई डैड वॉज एकदम हॉट टेम्पर्ड. ही सेड दिस इज नॉट योर चेयर. ही सेइंग यू हैव टू स्टैंड इन द किचन फ्रॉम मॉर्निंग टिल इवनिंग, लर्न द ट्रेड. If you think you can manage that, then you can manage the restaurant. If you cannot manage that, you cannot manage the restaurant. So I was very upset about the thing. I went home and I complained to my mom. I said, what is this here? I come to work, it's summer holidays, and in the heat he's keeping me over there. But today, where I stand, I'm seeing that what he taught me was that you have to learn from the basics, from the ground level. Then you graduate to the upper level. और अभी no one can fool me in what is happening inside. मैं इधर बैठ के भी मुझे मालूम है कि अंदर क्या होने वाला है. You know, it is that way. So it is just a learning process which we value later in life. Yes, definitely. Yeah. So all the experiences that he had, he incorporated in me, but in a very different way. So then after I started working over here, then मेरा ग्रेजुएशन तो चालू था साइड बाय साइड. मैंने ग्रेजुएशन डैडी ने कभी छोड़ने नहीं दिया. उन्होंने बोला ग्रेजुएशन तो करना ही है. तो मैंने ग्रेजुएशन करके मेरा केटरिंग कॉलेज भी ज्वाइन किया. और केटरिंग कॉलेज ज्वाइन करने के बाद मेरे को डिग्री मिली. और मैं फिर ऑस्ट्रेलिया मेरी बहन को मिलने को गया. तो वहाँ मैं थोड़े दिन काम भी किया. तो डैडी ने बोला कि वहाँ काम करके आओ, देखो क्या करना है. यू रियली वांट टू गो आउट, यू वांट टू स्टे हियर, हैव ऑल द थिंग्स यू नो अकम्प्लिश्ड, एंड देन यू सी दैट यू वांट टू कम बैक. पण टुडे आई नो दैट आई वांटेड दिस ओनली. और मैं वहाँ से इधर ही आया और इधर ही बैठा है. एंड आई लव माई जॉब, रियली लव माई जॉब. आपके पिताजी को हमेशा लगता था कि आप लीगेसी. हाँ, डैड को तो हमेशा पहले से ही मालूम था. वो जब मैं आने के बाद मेरे को बोले कि मुझे तो मालूम था तू यही चलाने वाला है, लेकिन मुझे तेको ये करना था कि तू खुद चलाने मांगता है, मुझे बोलना नहीं है आपको कि तुझे चलाना है. देन देयर वाज वन जेंटलमैन जो मेरे ग्रैंडफादर ने उसकी शादी का केटरिंग किया था. तो उनकी 50th एनिवर्सरी थी. तो उन्होंने मुझे घर पे बुलाया एंड उन्होंने बोला कि मुझे मेरी 50th एनिवर्सरी सेलिब्रेट करनी है. तेरे ग्रैंडफादर ने इतना अच्छा काम किया था मेरे लिए कि हमारी बहुत तारीफ़ हो गई थी, और मेरे को सेम मेन्यू रिपीट करना है. तो मैंने बोला मेरे पास तो मेन्यू नहीं है. तो उनके पास मेन्यू था मेरे ग्रैंडफादर का लिखा हुआ. उन्होंने वो निकाला. तो पूरा मेन्यू मैंने पढ़ा. उसके नीचे लिखा था 0.75 पैसे पर हेड. तो मैंने पढ़ के खाली एक ही चीज़ उनको बोला. मैं बोला अंकल ये सब रिपीट हो जाएगा, लेकिन जो 0.75 पर हेड वो रिपीट करना बहुत मुश्किल है. तो इट वॉज ओनली द प्राइस चेंज. और हमने काम तो कर दिया उनका. जब मैं उनके पास बिल लेने को गया तो उन्होंने बहुत खुशी से मुझे, एक्चुअली ही एम्ब्रेस्ड मी एंड ही टोल्ड मी कि आपने जो आपके ग्रैंडफादर ने किया था
उसका नाम रख के आपने मेरा काम किया और वैसे ही किया जैसे पहले हो गया था. सो दैट वाज इट वाज वेरी प्लीजिंग टू मी टू हियर दैट, यू नो, कि कोई अप्रिशिएट करता है कि जो 50 साल पहले खाने का टेस्ट है वो आज वही है. Since childhood I'm coming here and it's been amazing, experience till date, and even in future I'm very guarantee on that. And my favorite dish over here is chicken dansak. Anytime, anyhow, I take it. In a week, to once I have to come here, especially for raspberry, chicken dansak or cutlet, mutton cutlet. Amazing. As always, the food was very good because we've been coming to Dorabjee's quite a bit. And of course, this is after a very long time because of the lockdown, etc. But we've enjoyed the food. The dansak was excellent. Everyone should try that. So I don't remember from when I've been coming here because it's been the longest, but definitely the farcha is my favorite. My father introduced me to this restaurant when I was a kid, and I've been coming here since my childhood now. And Dhansak is probably my favorite. Like my dad talking about 50-60 years back, this was also his favorite joint, especially Sundays. And my elder brother, who's no more now, he used to be here every Sunday, and that also for mutton dhasa and Dorabjee. It's like you're coming here for vacations, like celebrations, they are kind of To eat dhasa biryani, besides Dorabjee, nothing else. Sure. I like it very much. Very much. Very tasty. From how many years you are coming here? We came here in 2013. Yeah. From the time we've shifted to Pune. What do you think this place has this unique thing which no other place? The ambience, the friendliness and everything. He's always at your service. He will leave his chair and come here and talk to all his customers. Makes you feel at home. It's like you're eating home food but from outside. Okay, great. And he's like my special cook here. So if I want home food, then I have to come here. No? Where is he gone? I thought I was a Yeah. my boyfriend comes special cook. But she has many more boyfriends, so that she's not saying. Yeah, I have plenty. You're topping the list. No, I am not on. and me share like that. My girlfriend especially got this and she makes it herself. And still he's bachelor. And still he's single. I love everything in mutton over here because there's a very authentic taste to it. And it's really yum. Though I haven't come here many times because I do not stay here. But whenever I come here, I would love to be here. Many years, actually more than youth, since 20-30 years. I like the keema, sali keema a lot. Yeah, really nice food. Even the biryanis, actually everything is good. Even the dansak is very good. I like chicken dansak particularly. Dhansak basically is a Parsi dish. It is all the dals, all the vegetables cooked together with meat or chicken and caramel rice. उसका separately combination आता है वो. And it's a beautiful dish, high in protein, very good for the health also. And normally they have it on Sundays because एक बार वो खा के मस्त हो जाने का बस. That's the actual thing. And in every Parsi homes also you'll see Dhansak is made only on Sundays. क्योंकि वो खाने के बाद it is siesta time after that. Yeah. सिर्फ आपके पास है? हाँ जी, yeah. This is a Parsi delicacy which only we are making. No one, yeah. पहले मटन गरीब आदमी खाता था. It was for the poor. और अमीर आदमी खाली चिकन खाता था क्योंकि चिकन बहुत महंगा था तभी. अभी पूरा उल्टा हो गया है. अभी चिकन का भाव और मटन भाव के अंदर फ़र्क हो गया है. चिकन इज़ ऑलमोस्ट 1/4 ऑफ मटन का भाव. और पहले चिकन वॉज मोर एक्सपेंसिव, तो उसके लिए जो चिकन है वो 4 आना की है और मटन है वो 3 आना की है. इमेजिन द सर्कल व्हाट हैज़ टेकन प्लेस नाउ. मेनू भी आपके पास नहीं थे ना? ये मेनू एक्चुअली मुझे सब कस्टमर ने दिए है. ये वाला मेनू तो मैं चंडीगढ़ से लेके आया है क्योंकि यहाँ एक आर्मी ऑफिसर थे जो एनडीए में कमांडेंट थे. तो उन्होंने बेटे ने मुझे फ़ोन किया एक दिन कि हम चंडीगढ़ से बात कर रहे हैं, हमारे डैडी आपसे बात करना चाहते हैं. तो उन्होंने फ़ोन लिया. मैंने बोला कि क्या जी. तो मेरे को बोलते कि आपका एक मेनू कार्ड है हमारे पास, तो मुझे आपको देना है. तो उन्होंने बोला शर्त एक ही है कि आप मेरे पास आओ, यहाँ से खाना लेके आना मेरे लिए, खाली हाथ आना मत, और आप खुद लेके जाओ. तो मैं चंडीगढ़ गया, उनसे लेके आया. तो मैंने बोला आपने मेनू कार्ड रखा कैसे इतने साल तक? तो उन्होंने बोला बेटा ये मेरा बुक मार्क था.
मैं कमांडेंट एनडी का था, मेरे बुक खोलता था, पहले आपका मेनू सामने आता था, उसके ऊपर मैं वो जो उनका जो सिपाही रहता है उसको बोलता था कि आज ये लेके आओ वहाँ से, तो वहाँ से आदमी इधर आता था, मेरा खाना लेके आता था वहाँ। तो बोला कि इट वॉज लाइक अ मेमोरी फॉर मी ऑलवेज, कि मैंने पूरी मेरी लाइफ यही खाया पुणे के अंदर, तो मैं उनसे लेके आया। और ही वॉज ऑलमोस्ट 96 और 94 बिटवीन दैट एज, and very fit person, and he was so happy to see me because he knew my grandfather, not even my father. He's saying आपके grandfather के टाइम पे था मैं, because my dad was born in 1936 और ये मेनू है 1940 का। So we have a lot of people from all walks of life who come, like सबसे अमीर और सबसे गरीब भी आता है, क्योंकि खाना तो सबके लिए एक ही होता है। तो we have a lot of people from Bollywood who come over here, like the last was we had Tinu Anand who had come, नहीं तो we have everyone who's coming। अक्षय कुमार इधर शूटिंग जब भी करता था तभी वो भी आके गए इधर, तो इधर शूटिंग हो गई थी, वो मुंबई दोबारा की, तो तभी वो आते थे इधर। नवाज सिद्दीकी अभी कुछ शूटिंग किया था वो बदलापुर, तभी वो आके गए थे। तो ऐसे बहुत सारे आके जाते हैं, हमको तो कभी कभी मालूम ही नहीं पड़ता कि कौन आके खा के चले जाता है, तो वेटर आके हमको बोलता है कि साहब ये कोई आया है अंदर करके। तो कपूर फैमिली का भी बहुत पुराना बहुत एक्चुअली राज कपूर मेरे डैडी के साथ बहुत एकदम संबंध अच्छा था। तो राजबाग के अंदर जब भी शूटिंग होती थी, लाइक सत्यम शिवम की जब भी शूटिंग हो गई, उसके बाद आई थिंक बॉबी की शूटिंग हो गई थी, तो डैडी ने पूरा केटरिंग किया था, वो द होल यूनिट, लाइक पूरा यूनिट वही खाता था। हम तो बहुत छोटे थे, मैं खाली जीना तमान को देखने गया था, पर मैं तो स्कूल में था तभी। तो डैडी की बहुत जुन्नी गाड़ी थी मॉरिस करके, तो उसके ऊपर बर्तन, यानी हमारे टेम्पो में भी नहीं, बर्तन वो कैरियर के ऊपर बांध के वहाँ राजबाग तक लेते आते थे डैडी, और वहाँ खिलाते थे, और वो इधर आते ही थे। शशि कपूर तो हैज़ कम आई थिंक मोर देन 100 टाइम्स आई वुड से। लास्ट मेरी बहन को मिलके गया, तभी वो व्हील चेयर पे थे, तो माई सिस्टर वॉज एट द काउंटर, तो उन्होंने हाथ जोड़ के उसको माफ़ी मांगी कि ये मेरी लास्ट ट्रिप है दोराबजी को, इसके बाद मैं आ नहीं सकेंगे, मेरी तबीयत बराबर नहीं है। एंड ही सेड कि आप मेरे साथ एक फ़ोटोग्राफ ले, तो मेरी बहन ने वो फोटोग्राफ उसके एल्बम में रखा है कि यू नो द लास्ट मेमोरी ऑफ हिम। आता मला इथे दिसतंय की इथे एक न्यूज कटिंग लावलं, जिथं बाळासाहेब जमिनीवरती बसून जेवतात, राजसाहेब ठाकरे आणि बाळासाहेब ठाकरे दोघं जण इथे जमिनीवरती बसून जेवतात, हे काय म्हणजे बसून काय? ये जिस दिन पे बाला साहब का एक्सपायर हो गए, वो दिन ये मराठी पेपर में आया था, और हमारा तो दुकान बंद था वो दिन, एक्चुअली महाराष्ट्र बंद किए थे उन्होंने। तो दूसरे दिन मुझे ये सामने पेपर वाले ने आके पेपर दिया कि क्योंकि मराठी पेपर हम सब्सक्राइब नहीं करते, कि आपके होटल का आया है आर्टिकल, जहाँ बाला साहब का आर्टिकल आया है कि इसके अंदर लिखा है कि वो खाली इधर का ही खाना खाते थे पुणे के अंदर, बाकी कोई भी होटल में खाते थे नहीं, क्योंकि उनका स्पेशल ऑर्डर था कि हमको एकदम फीका और कम तेल वाला खाना चाहिए, तो इधर का ही खाना खाते। तो जब भी सर्किट हाउस में आते थे तो इधर का खाना मंगाते थे, और ये तो इधर वो उनका पूरा फैमिली खा रहा है पहले, वो उसका फोटोग्राफ है वो। ये अपने होटल का फोटो, होटल का है। अच्छा, और ज़मीन पे बैठ के, ज़मीन पे पहले कॉन्सेप्ट नीचे ही था, पहले टेबल कुर्सी भी नहीं थी वो, तो पहले नीचे ही बैठने का था, उसके बाद ये सब अभी कॉन्सेप्ट चालू हो गया वो। दिस इज़ मर्चेंट्स ऑफ पूना करके बुक है, दिस इज़ फॉर द ओल्डेस्ट इस्टेब्लिशमेंट्स इन पूना। तो वी स्टैंड थर्ड ओवर हियर एज एन इस्टेब्लिशमेंट। द फर्स्ट इज़ एड एंड शाइन कंपनी, जो चश्मे का दुकान है MG रोड के ऊपर। ही इज़ आई थिंक 1840 या 1830 ऐसा कुछ तो भी है, और हमारा 1878 का है। 40 वर्ष झाली मला। तुम्ही जॉईन केलं होतं त्यावेळेस काय करायचं? वेटर टेबल पुसायचे काम करायचं, आणि आता वस्तात आहे। इथला इतिहास लक्षात ठेवायची गरज नाही, फक्त एक रेस्टॉरंट म्हणून तुम्ही इथे खायला या, इथली चवच तुम्हाला इथल्या इतिहासाची साक्ष देईल।